بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد کل کے درس میں ہم نے طبیعی عادتوں کے آداب کا تذکرہ شروع کیا تھا یعنی فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر کچھ عادتیں رکھی ان عادتوں کو برتنے یا ان عادتوں کے سلسلے میں کن آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا سکھلایا ہے یہ ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں آج ہم بات کریں گے کچھ اور عادتوں کی جن میں سب سے پہلے مسئلہ آتا ہے تھوک اور بلغم کا اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو فطری طور پر منہ میں تھوک جمع ہونے یا انسان کے سینے سے یا پھر دماغ سے بلغم کے آنے کا ایک سسٹم اللہ تعالی نے رکھا ہے اب اس کے پیچھے حکمتیں مصلحتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری ہیں اس کے طبی ناحیے سے فوائد کئی ہیں لیکن تھوک ایک ایسی چیز ہے جو انسان تھوکنا چاہتا ہے کہیں بھی باہر نکالنا چاہتا ہے خاص طور پہ منہ میں آنے والے تھوک سے زیادہ بلغم کا مسئلہ زیادہ ہوتا ہے کہ آدمی اسے باہر تھوکنا چاہتا ہے تو اسلامی شریعت اس سلسلے میں ہم لوگوں کو کیا ادب سکھاتی ہے اس سلسلے میں سب سے پہلا ضابطہ یہ ہم یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات بیان کی ہے کہ ہم اور آپ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ جو ہم اپنے بھائی کے لیے پسند کرتے ہیں وہی ہم اپنے لیے پسند کریں یا ہم اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه تم میں سے کوئی بھی آدمی اس وقت تک پورا مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے ظاہر بات ہے کسی اور کا تھوک دیکھنا آپ کو پسند نہیں کہیں کوئی آدمی تھوک دے آپ کو برا لگتا ہے کہیں کوئی آدمی تھوکنے کے بعد ویسے ہی چھوڑ کر چلا جائے آپ کو اچھا نہیں لگتا ہے بلغم ہو تو اور برا لگتا ہے تو جو چیز آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں کہ وہ نہ دیکھیں آپ تو اسلامی شریعت آپ کو یہی ضابطہ دیتی ہے کہ آپ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کریں آپ کا تھوک نکلتا ہے نکالنا ہے تو آپ نکالیے لیکن اس بات کا خیال رکھیے کہ اس کی وجہ سے نہ جگہ کوئی گندہ ہو نہ کسی ایسی جگہ آپ چھوڑیں کہ جس کو دیکھ کر کسی اور مسلمان کو تکلیف ہو کسی اور انسان کو برا لگے یہ ادب ہم اور آپ کو اس کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے خاص طور پر مسجدوں کے سلسلے میں نبی علیہ السلام نے خاص تاکید فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ البصاق فی المسجد خطیئة وکفارتها دفنها کہا مسجد میں کہیں تھوک دینا یہ جو ایک گناہ ہے اور اس کا کفارہ یہ ہے کہ اس کو دفن کر دیا جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز کے لیے آپ آگے بڑھے تو قبلے کی طرف دیکھا کہ پہلے سے کسی انسان نے وہاں تھوک دیا ہے پرانے زمانے میں مسجدیں ایسی نہیں نہ ہوتی تھیں پوری مٹی کی ہوتی تھی زمین پوری مٹی کی کنکریاں اس پہ بچھائی ہوئی ہوتی تھیں آدمی وہی نماز پڑھتا تھا تو لوگ جو ہے مٹی ہے سمجھ کر تھوک دیتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی طرف قبلے کے رخ پر دیکھا کہ وہاں تھوک لگا ہوا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جو ہے بدل گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھرچ دیا اسے کھرچ کر نکال دیا اور ایک دوسری روایت میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب بھی سکھایا کہ اگر نماز میں تمہیں تھوک آ جائے ظاہر بات ہے مسجد میں کوئی آدمی جان بوجھ کے آ کے نہیں تھوکے گا یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تھوک دکھائی دیا ایسا تو نہیں کہ کوئی آدمی باہر سے آ کے مسجد میں تھوکا ہو یہی توقع ہے کہ نماز میں کھڑا ہوگا تھوک آیا ہوگا تو نماز میں تھوکنے کے لیے اس نے سامنے تھوک دیا ہوگا یہی ہوا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے دوسری روایت میں یہ ادب سکھایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی نماز میں ہو اور اگر اسے تھوکنے کی نوبت آتی ہے
तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि सामने की तरफ ना थूके, नमाज में सामने की तरफ ना थूके, इसलिए कि सामने अल्लाह तबारक व तआला होता है। बंदा जब नमाज में खड़ा होता है तो अल्लाह तबारक व तआला का सामना कर रहा होता है, तो सामने की तरफ ना थूके। बल्कि अल्लाह के नबी ने कहा दाएं भी ना थूके, अपने सीधी सिमत, आप खड़े हैं तो आपका जो सीधी तरफ सीधा हिस्सा है उस तरफ भी ना थूकें। लेकिन अगर वाकई थूक आ गया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन तरीके उसके सिखाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई, या तो जो है अपने बाएं तरफ थूके, जाहिर बात है उस वक्त जब बाएं तरफ कोई ना हो, या फिर अपने पैर के नीचे थूक ले, अपने पैर के नीचे थूक ले, या तीसरी शक्ल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कपड़ा लेकर यूं बताया कि कपड़े में ऐसे जो है निकाल ले और उसे कपड़े को कपड़े से रगड़ के छोड़ दे। अब ये जो अदब अल्लाह के नबी ने सिखाया है, जाहिर बात है इसमें बाएं तरफ थूकने का मसला हो या नीचे थूकने का मसला हो, ये उस वक्त है जब जमीन मिट्टी वाली हो, जब जमीन मिट्टी वाली हो, जैसे अल्लाह के नबी के जमाने में थी बात। अब तो ऐसा नहीं हो सकता, आपकी मस्जिदों में तो कालीन बिछे हैं, तो अब यहां कहां थूकेंगे आप, तो यहां ना नीचे थूक पाएंगे ना आप बाएं। अब एक ही मसला रह जाता है कि आप अपने कपड़े में थूक लें। अब कपड़े में थूकने का मतलब आपके पास टिश्यू पेपर है या आपके पास दस्ती, आपकी कर्चिफ आपका है, तो आप उसमें थूक कर रख लें। और इसमें कोई ऐब नहीं कि आप जरूरत पर अपने कपड़े में थूक कर जो है उसको मल दें ऐसे, और नमाज के बाद जाकर अपना कपड़ा धुल लें। ये अच्छा है इसके मुकाबले में कि आप दाएं बाएं थूके या अपने मुंह में जो है थूक जमाए रहें और उसी हालत में नमाज मुकम्मल करें। तो थूकने से मुतालिक इस्लामी शरीयत ने ये आदाब सिखाए कि हम और आप इस बात का ख्याल रखें। अच्छा, अब मसला, एक मसला ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया बतलाया कि आपने और मैंने मस्जिद में नहीं थूका, लेकिन किसी और ने थूक दिया, हमको नजर आ रहा है मस्जिद में। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं मेराज में जब मैं देखा गया तो मेरे सामने मेरे उम्मतियों के अमाल पेश किए गए, तो उनमें उनके हसनात भी मैंने देखे, उनकी बुसैयात भी देखी, क्या क्या नेकियां शुमार की जाती हैं, क्या क्या बुराइयां शुमार की गई अल्लाह ने मुझे बताए। तो मैंने देखा नेकियों में अल्लाह ने वो नेकी भी शुमार की है कि बंदा अगर मस्जिद में कोई तिनका पड़ा हुआ है, मामूली सा तिनका, वो भी अगर दूर कर देता है तो अल्लाह ताला ने उसे भी नेकियों में शामिल करके रखा है। और अगर उसके मुकाबले में मस्जिद में कहीं थूक लगा हुआ था, बंदे ने देख के नजरअंदाज कर दिया, खुद थूका नहीं है, बात समझे इसको, मस्जिद में थूक दिखाई दिया लेकिन उसने उसे साफ नहीं किया, बलगम था उसको साफ नहीं किया, तो अल्लाह ताला ने उसे बंदे की बुराइयों में शामिल किया। इसका मतलब यह हुआ कि अगर मस्जिद में अगर आप ऐसी कोई चीज देखते हैं तो फिर आपको उसकी सफाई करनी चाहिए। मुख्तसर अल्फाज में आपके सामने यह रखना है कि इस्लामी शरीयत ने हमको यह भी अदब सिखाया है कि थूक या बलगम जो निकलता है इसको हम जो है जैसे अपनी गंदगी को जो है लोगों की नजरों से छुपाना पसंद करते हैं, पानी बहा के बहा देना चाहते हैं, वैसे ही करें। अगर चलते फिरते रास्ते में थूकते हैं तो कोशिश कीजिए कि मिट्टी वाली जगह पे थूक दें, और अगर हो सके तो पैर से मिट्टी उसकी थोड़ी सी मिट्टी उस पर डाल दें, या अगर पानी वाली जगह पे आप जा रहे हैं गंदी नाली वगैरह में थूक दें, ठीक है पानी में बह जाएगा। और मैं बताना चाहूंगा खास तौर पर वजू खानों में यह मसला सबसे ज्यादा दिखाई देता है। वजू करने के बाद लोग वजू करने के बाद समझते हैं मेरा वजू हो गया, नहीं, आप वजू से उठने से पहले यह भी देख लें कि जिस जगह आप बैठे हुए थे वो जगह क्या अगले वजू करने वाले के लिए काबिले इस्तेमाल है। जैसे आप हमाम से टॉयलेट से निकल कर आने से पहले यह देख लें कि यह टॉयलेट क्या मेरे बाद आने वाले किसी भी मुसलमान के लिए, मेरे अपने भाई के लिए काबिले इस्तेमाल है, पाकी सफाई के एतबार से गंदगी चली जाए, बह जाए, खत्म हो जाए। वैसे ही वजू खाने में भी थूक का मसला बहुत बुरा मसला है। अक्सर मसाजिद के अंदर हमने देखा है कि लोग आते हैं वजू करते हुए निकालते हैं, थूकते हैं, वजू करके निकल जाते हैं, अगले आने वाले आदमी का मिजाज खराब, तबीयत खराब, देखता है तो उसके बुरा लगता है उस आदमी को। तो इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। इस्लाम हमको ये सारे आदाब सिखाता है। ये वही बात है कि आप जो अपने लिए पसंद करते हैं, पाक साफ जगह किसको नहीं चाहिए, कोई है जो कहे मुझे ऐसी गंदगी वाली जगह चाहिए, नहीं, कोई नहीं। फितरत पर जो आदमी है वो कहेगा मुझे पाकी सफाई पसंद है। तो जो आप अपने लिए पसंद करते हैं वही अपने भाई के लिए भी पसंद करें। ये एक मसला है जिसका ताल्लुक थूकने या बलगम निकालने से मुताल्लिक है। अगली आदत जो अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर रखी है, जिसके आदाब इस्लाम ने हम और आपको सिखाए हैं, वो है छींकना, आदमी को छींक आए।
छींक क्या है? अहले इल्म ने लिखा है कि छींक असल में इंसान के दिमाग में या इंसान के सर में जो है कुछ खारात उड़ना, भाप जैसे कहते हैं आप, भाप जैसी चीजें जमा होती हैं आदमी के सर में, वो जो है जब जमा होती है तो बंदे को छींक आती, छींकने के साथ वो पूरे के पूरे निकल जाती हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छींक के बारे में सबसे पहली बात ये बताई कि बंदा जब छींकता है तो अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है ये बात। अल्लाह ताला इन्नल्लाह युहिब्बुल उतास, अल्लाह के नबी ने कहा कि बंदा छींके तो अल्लाह ताला को ये बात पसंद है। क्यों पसंद है? इसकी वजह अहले इल्म ने यह बयान की, सबसे पहले तो इसलिए कि छींकने के साथ बंदे को वो सारी जो बुखारात जमा थे इंसान के सर में वो पूरे निकल जाते हैं, तो बंदा नशीत हो जाता है, चुस्त हो जाता है। छींक आने के साथ एक चुस्ती बंदे के अंदर आती है, तो अब ये बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी के लिए और ज्यादा आमादा रहता है। और दूसरा यह कि फौरी तौर पर अल्लाह के नबी के सिखाए हुए अदब अल्हम्दुलिल्लाह, छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह बंदा कहता है। और इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, इब्न कय्यिम ने लिखा है कि वो जो बुखारात निकल जाते हैं सर से, आदमी के सर से जो चीज निकल जाती है, इसके नतीजे में बहुत सारी बीमारियों से इंसान बच जाता है। तो ये जो छींक है, छींक अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है। अब इसके कुछ आदाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला अदब ये सिखाया कि छींकने वाला आदमी अल्हम्दुलिल्लाह कहे, छींकने वाला आदमी अल्हम्दुलिल्लाह कहे। और जब छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो सामने वाले जो भी सुनने वाले हैं, सुनने वाला हर आदमी यरहमुकल्लाह कहे, यरहमुकल्लाह उस बंदे को कहे। यह अदब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अब इसमें कुछ तफसील है। छींक कर कोई आदमी अल्हम्दुलिल्लाह कहे यह कहना चाहिए, यह पहला अदब। अब अगर कोई आदमी छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो क्या फिर हम उसको याद दिलाएं कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह कहो कि नहीं? याद नहीं दिलाएंगे। इस सिलसिले में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाकिया है कि नबी अलैहि सल्लतु वस्सलाम की मजलिस में दो लोगों ने छींका। पहले एक आदमी ने छींका और अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो अल्लाह के नबी ने यरहमुकल्लाह कहा। फिर एक आदमी ने छींका, उसने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा, अल्लाह के नबी ने कुछ नहीं कहा उसको। तो वो जो आदमी था उसने कहा अल्लाह के नबी आपने उसे यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुझ पर रहम करे दुआ दी, मुझे आपने दुआ नहीं दी। तो अल्लाह के नबी ने कहा, उसने छींकने के बाद अल्लाह की तारीफ बयान की तो मैंने उसे दुआ दी, तुमने छींकने के बाद अल्लाह की तारीफ नहीं बयान की इसलिए मैंने तुमको दुआ नहीं दी। तो इस हदीस की रोशनी में, नबी अलैहिस्सलाम के इस तर्ज अमल की रोशनी में, अहले इल्म में से बाज अहले इल्म का ख्याल यह है कि नहीं, कोई आदमी छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो उसे याद भी नहीं दिलाया जाएगा और उसको यरहमुकल्लाह भी नहीं कहा जाएगा जब तक वो अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे। लेकिन वही बाज अहले इल्म ने कहा कि नहीं, उसको याद दिलाया जाएगा, कहा जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह कहो, जब वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो फिर हम यरहमुकल्लाह कहेंगे। दोनों राय अहले इल्म की है। ज्यादा करीब तर बात यह है कि जो आदमी ला इल्म हो, जिसको पता ना हो, उसको सिखाने के लिए बोलेंगे कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह कहो। लेकिन जिस आदमी को अदब मालूम है लेकिन अमल नहीं करता है, उससे जबरदस्ती अल्हम्दुलिल्लाह बुलवा कर फिर यरहमुकल्लाह की दुआ देना जरूरी नहीं है। यह जो है मसला है। एक तीसरा मसला अदब इसमें यह है कि नबी अलैहिस्सलाम के सामने एक आदमी ने छींका, आपने अल्हम्दुलिल्लाह का यरहमुकल्लाह का, फिर छींका, फिर यरहमुक अल्हम्दुलिल्लाह का यरहमुकल्लाह अल्लाह के नबी ने कहा, फिर तीसरी मरतबा उसने छींका तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब देने के बजाय कहा अर्रजुलु मज़कूम, अल्लाह के नबी ने कहा इस आदमी को जुकाम आ गया है। यहां से एक अदब अहले इल्म ने यह मुस्तंबत किया। बाज अहले इल्म ने कहा दो मरतबा के बाद तीसरी मरतबा छींके, दो मरतबा के बाद तीसरी मरतबा छींके, या तीन मरतबा के बाद चौथी मरतबा छींके, तो फिर ऐसे आदमी को दो मरतबा तो यरहमुकल्लाह जवाब दिया जाएगा, उसके बाद जवाब नहीं दिया जाएगा। यह अदब अहले इल्म ने सिखाया बतलाया है। एक और अदब इसमें यह भी है कि बाज लोगों को छींके मुसलसल आ जाती, यानी इतना कि वो वक्फा ही नहीं मिलता कि अल्हम्दुलिल्लाह कहे, पीछे पीछे दो तीन छींके। तो ऐसी सूरत में यही है कि जब आदमी छींक रुक जाए तब एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहे काफी, एक के बाद पै दर पर छींक आ जाए तो एक मरतबा या अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो काफी है। इस बात में एक और मसला यह भी है कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने हम और आपको यह सिखाया। अल अदबुल मुफरद की एक रिवायत है, सही बुखारी में नहीं, बुखारी की एक और किताब है इमाम बुखारी की, अल अदबुल मुफरद,
उसमें ये रिवायत मौजूद है कि जब सामने वाला यरहमुकल्लाह कहे तो सुनने वाला यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम कहे, यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम कहे, ये एक रिवायत में। और वहीं एक मसला ये भी है कि अगर छींकने वाला कोई गैर मुस्लिम है वो छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह कहे, मान लें कि आपके बाजू बैठा है, छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह अगर वो कह दे तो क्या आप उसको यरहमुकल्लाह कहेंगे? तो उसके सिलसिले में नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत यह है कि गैर मुस्लिम को आप यरहमुकल्लाह की दुआ नहीं देंगे, बल्कि उनको आप जो है यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम, वो जो जवाब में कहने वाली बात है वो यहां गैर मुस्लिम के लिए आप कहेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा होता था कि यहूदी अल्लाह के नबी की मजलिस में आकर छींकते थे और अल्हम्दुलिल्लाह कहते थे, मकसद यह था कि अल्लाह के नबी की जबानी उनको रहमत की दुआ मिल जाए, उनको रहमत की दुआ मिल जाए। ईमान नहीं लाते थे लेकिन फिर भी रहमत चाहते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने वाले यहूदियों के लिए यह किया कि आपने यहदीकुमुल्लाह युस्लिहु बालकुम, कि अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारे हाल दुरुस्त करे अल्लाह ताला, ये अल्लाह के नबी ने उनको दुआ दी। तो यहां से यह अदब मालूम हुआ, कोई गैर मुस्लिम अगर छींक कर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो आप उसके जवाब में यरहमुकल्लाह नहीं कहेंगे, यहदीकुमुल्लाह युस्लिहु बालकुम कहेंगे। ये कुछ अहकाम है जिनका ताल्लुक छींक से मुताल्लिक, बंदे की छींक से मुताल्लिक है। एक बड़ा अदब यह भी है कि नबी अलैहिस्सलाम छींकते वक्त दो में से एक काम किया करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब छींकते थे या तो अपना हाथ रख लेते या अपना कपड़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे आड़ रख लेते थे। हमारे पास छींकने का तसव्वुर यह है कि आदमी अगर छींकता है तो आसपास के लोग मुतासिर होते हैं। बसा औकात आदमी अगर कपड़ा ना रखे या कंट्रोल ना करे तो जो छींक से छींटे निकलते हैं वो सामने वाले तक पहुंचते हैं। अदब अल्लाह के नबी ने ये सिखाया कि या तो आदमी हाथ रख ले ऐसे के जो है जो भी छींक के नतीजे में बुखारात बाहर निकले वो आदमी के अपने हाथ पे रह जाएं, या अगर कपड़ा है दस्ती है या अपना ही कपड़ा उठाकर अपना रुमाल उठाकर अगर आप मुंह को आड़ ले लेते हैं ये ज्यादा बेहतर है। ये नबी अलैहिस्सलाम का अपना अदब है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद किया करते थे, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। इसके बाद हम आते हैं अगले अदब की तरफ। अगला अदब है जिसका हम और आप अगली आदत की तरफ आते हैं। अगली आदत है डकार लेना, आदमी का डकार लेना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने रिवायत किया, सुनन तिर्मिजी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक आदमी ने आवाज के साथ डकार ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुफ अन्ना जुशाक, अल्लाह के नबी ने कहा भाई ये जो डकार है तुम अपने पास रखो, हम तक जो है मतलब उसे ना पहुंचाओ, जरा दूर रखो अपने डकार को हमसे। और आगे अल्लाह के नबी ने कहा कि देखो जो आदमी ज्यादा जोरदार डकार यहां लेता है कयामत के दिन सबसे ज्यादा भूखा वही होता है, जो ज्यादा जोर से डकार लेता है वह आदमी कयामत के दिन सबसे ज्यादा भूखा होता है। यह रिवायत सुनन तिर्मिजी की ही, इसकी सनद ज़ईफ है लेकिन शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही उल जामे के अंदर इस हदीस का मुकम्मल सनदों को इकट्ठा करने के बाद इसे हसन करार दिया है। इससे यह मसला समझ में आता है कि आदमी के अंदर डकार का पैदा होना जो है अगर खुद ब खुद पैदा होती है, बाज लोग बाकायदा डकार लेते हैं कोशिश करके निकालते हैं अजीब अंदाज से, नहीं ये नापसंदीदा तरीका अच्छा नहीं, लेकिन खुद ब खुद भी अगर डकार आती है तो उसमें आपको पता है एक तो आवाज है और दूसरा ये कि पेट के अंदर से जो बू जो है निकल कर आती है और आपने जो भी खाया हो लेकिन डकार में वो बदबू ही लगती है सामने वाले आदमी को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई फइन्नल मलाइका तताअज़ा मिम्मा यताअज़ा मिन्हु बनू आदम, कि आदम के औलाद जिन बातों से तकलीफ महसूस करती है फरिश्तों को भी उससे तकलीफ होती है। तो आपके साथ फरिश्ते हैं, आप मस्जिद में ना हैं नमाज में हैं तो फरिश्ते हैं, तो आपको डकार लेने में एहतियात करनी चाहिए। अगर आपकी इख्तियार के बगैर आ जाती है तो आप कोशिश करें कि उसकी आवाज को दबा लें, उसकी आवाज को दबा लें, आवाज ना निकाले जोर से, आवाज को आहिस्ता से दबा लें और उसकी जो हवा निकलती है कोशिश करें कि उसे पूरी तरह निकालने के बजाय बड़े अच्छे अंदाज से, जैसे
अभी दूसरे आदाब में आए, अगर आप तन्हा हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आप नमाज वगैरह में हैं तो कोई कपड़ा कुछ लेकर आप अपनी वो जो है बदबू जो भी है उसमें कोशिश करें कि निकाल लें। मुंह से आप वैसे ही निकाल देंगे, आपको महसूस ना हो, आपके दाएं बाएं लोगों को यह जरूर महसूस हो जाती है। ऐसी तकलीफ लोगों को देने से परहेज करना चाहिए। हमारे समाज में बुलंद आवाज से डकार लेना जो है वो एक अजीब आदत है लोगों की, कि पता चल जाता है कि फलां साहब मस्जिद में मौजूद है, फुला साहब घर पे मौजूद है, बिल्कुल पता चल जाता है, आवाज इतनी निकालते हैं। नहीं, ऐसा नहीं, कोशिश करनी चाहिए कि आदमी आवाज के बगैर निकाले, अगर आती भी है डकार तो कोशिश करे कि उस हवा को रोक ले। और जो आखिरी आदत है जिसका तذکرہ, जिस पर हम अपने इस दर्स को खत्म कर लेंगे, वो है आदमी से हवा का खारिज होना। इंसान को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि उसकी गिजा जब जाके पेट में हजम होती है तो जहां वो ताकत बनती है, जहां गंदगी बनकर निकल जाती, वहीं मुख्तलिफ किस्म की गैस और हवा बनकर इंसान के बदन से निकलती है। इस्लाम इतना अच्छा दीन है, देखिए कि हमको इसके आदाब तक इस्लाम ने सिखाए। इस्लामी शरीयत ने सबसे पहले यह अदब हमको दिया है, इस बात का ख्याल रखें कि इन हवाओं से किसी भी मुसलमान को तकलीफ ना होने पाए। वो कैसे, अगर आप मजलिस में हैं, घर में हैं, किसी मुकाम पे हैं, जरा बाहर निकल जाइए, बाहर निकल के लोगों को तकलीफ ना दें। अगर ऐसा है कि बसा औकात बाज लोगों के साथ ये मजबूरी या तो बीमारी की वजह से या उनकी अपनी जिस जिस्मानी साख्त की वजह से, जसामत की वजह से उनके लिए ऐसा करना मुश्किल होता है, तो इस्लामी शरीयत फिर बकिया लोगों को अदब यह सिखाती है कि आप लोगों को उस पर हंसना नहीं चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि नबी अलैहि सल्लतु वसलाम ने एक मरतबा सहाबा को नसीहत की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर किसी आदमी की हवा निकलती है तो तुम हंसते क्यों हो, एक ऐसी चीज जो तुम खुद करते हो उस पर हंसते क्यों हो। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को नसीहत की। यह अदब है इस्लामी शरीयत का कि हम और आप इसका ख्याल रखें। पहले आदमी अपनी तरफ से एहतियात रखे कि मैं जो है ऐसा कोई काम नहीं करूंगा, भरी महफिल में लोगों के दरमियान ऐसा काम नहीं करूंगा। और दूसरी तरफ अगर कभी किसी से हो जाए तो बकिया लोगों को ख्याल रखना चाहिए, नजरअंदाज कर देना चाहिए, ऐसे हो जाना चाहिए जैसे महसूस ही आपने नहीं किया है। यह अदब इस्लाम ने सिखाया है और यह कहा है कि आप उसकी तरफ तवज्जो न दें। यह इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ बड़ा ही अहम अदब है। जहां तक यह मसला है, कुछ लोगों की बद अखलाकी की इंतहा यह होती है कि वह लोग इस पर हंसी मजाक मजलिस के लिए एक दिलचस्पी का मौजू बना लेते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह जो बात है कि लोग ऐसे मसले को हंसी मजाक का मजलिस की दिलचस्पी का मौजू बना ले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बल्कि कुरान की आयत के मुताबिक ये जो है कौम लूत की वो बुराई थी जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको रोका। अल्लाह ताला ने हजरत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जबानी नकल किया, वतअतून फी नादीकुमुल मुनकर, तुम अपनी मजलिसों में मुनकर और नापसंदीदा बातों का इर्तिकाब करते हो। इमाम शौकानी ने नकल किया है कि ये जो मुनकर वो मजलिसों में किया करते थे यही मसला था कि वो हवा खारिज करने के मसले को मजाक बना लेते थे और एक दूसरे के ऊपर हंसने हंसाने का टॉपिक बना लिया था और उसमें जो है कोई शर्म हया महसूस नहीं कर सकते करते थे, न करने वाले को शर्म आती थी न मजलिस में मौजूद लोगों को, उसे जो है मजलिस में एक दिलचस्पी का सामान बना लेते थे। ये कौम लूत की गुमराही, कौम लूत के गुनाहों में से एक गुनाह था। ऐसी बुराई अगर हमारी कौम के अंदर आए एक ऐसी चीज, तो आदमी को कोशिश करनी चाहिए इन आदाब का आदमी ख्याल रखे। तो बताने का मकसद असल में यह है कि जो तबीई आदतें इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने रखी हैं, थूकना हो, डकार हो, या छींक हो, या आदमी को आने वाली जमाई हो, ये जो सारे जब आदात हैं, हवा खारिज होना हो, इन तमाम से मुताल्लिक आदाब इस्लाम ने जो सिखाए, इन आदाब का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को, इन बातों को समझकर इनको अपनी जिंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।